Good morning, student. I hope you all are well, and I always wish for your bright future. I am Ranjan, your SST teacher. Today, I will teach you some topic of civics. So, let's start with me. As we are doing social study, so firstly, I will describe you the parts of social study. Here are some parts given on the screen: culture, economics, geography, history, civics and government. Cultures, I will tell you the meaning of these in Hindi. Culture mean sabheta and sanskriti. Jo humari sabheta aur sanskriti hai, uske bare mein isme bataya jayega. Economics means arthashastra. Geography means bhuvigyan. History means itihas. Civics and government means nagrik shastra aur sarkar. Then today we will read about the topic of civics and government. So, see our topic of today. Today we will do the fundamentals right. What our fundamentals right? Before explaining the fundamentals rights, I will tell you about the constitution. What is our constitution? Constitution. What is constitution? A constitution is a body of fundamental rules according to which the government of a country functions. Meaning of constitution in Hindi, Samvidhan. Samvidhan kya hota hai? Ki isme kuch rules diye hote hain, jiske according kisi desh ki sarkar karya karti hai. It also defines rights and duties of citizens and the relation between the government and its citizens. एंड जो कॉन्स्टिट्यूशन है, संविधान है, इसमें लोगों के कुछ अधिकार, राइट्स मींस अधिकार, ड्यूटीज मींस कुछ कर्तव्य दिए गए होते हैं. और कॉन्स्टिट्यूशन के थ्रू ही हमें पता लगता है कि सिटीजन्स और गवर्नमेंट में क्या संबंध है, मतलब देश के नागरिक और सरकार में आपस में क्या संबंध है. तो व्हाट इज़ द कॉन्स्टिट्यूशन? कॉन्स्टिट्यूशन इज़ द बॉडी ऑफ फंडामेंटल रूल्स अकॉर्डिंग टू विच द गवर्नमेंट ऑफ ए कंट्री फंक्शंस. And it also defined the rights and duties of citizens. So, today we will read about the fundamental rights. What are fundamental rights? कि हमने संविधान में पढ़ा कि हमारे constitution में some fundamental rights दिए हुए हैं. तो लोगों के कुछ अधिकार दिए हुए हैं लोगों को, नागरिक को, मतलब क्या क्या अधिकार हैं. तो then we will read about these fundamental rights. So now see this screen. In this screen, the fundamental right has been given. These are in six. How many fundamental rights are? Six. So read this. First is right to equality. Second, right to freedom. Third, right against exploitation. Fourth, right to freedom of religion. Fifth, cultural and educational right. Sixth, right to constitution remedies. So what we have read about fundamental rights, these are six in counting. Means fundamental jo rights hai samvidhan mein, jo fundamental hamare nagrik ke, hamare india ke samvidhan mein jo fundamental rights diye hue hain, ve ginti mein chhe hain. These are again I am reading: right to equality, right to freedom, right again exploitation, right to freedom of religion, cultural and educational rights, right to constitution remedies. Firstly, I am explaining right to equality. Right to equality. So this, see this. Right to equality mean equality mean samanata. Right matlab adhikar, samanata ka adhikar, barabari ka adhikar. You are watching this picture. See this picture. Yes, see this first picture. In this picture, you are watching a one measurement machine. This is equal on both sides. मीन दोनों तरफ से इक्वल है.
तो राइट टू इक्वलिटी क्या कहता है? व्हाट राइट टू इक्वलिटी से, इक्वलिटी बिफोर लॉ, कानून के सामने समानता, मतलब कानून के सामने सभी समान हैं, चाहे वह आइदर शी इज गर्ल और ही इज बॉय, बोथ आर इक्वल बिफोर लॉ, आइदर पर्सन बिलोंग टू सिख रिलीजन और बिलोंग टू हिंदू रिलीजन, दे बोथ आर इक्वल बिफोर लॉ. नाउ सेकेंड, प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन ऑन ग्राउंड ऑफ रिलीजन, कास्ट, जेंडर एंड प्लेस ऑफ बर्थ. मीन्स क्या है कि डिस्क्रिमिनेशन मतलब भेदभाव. डिस्क्रिमिनेशन का मीनिंग क्या है? वट इज़ द मीनिंग ऑफ डिस्क्रिमिनेशन? भेदभाव. भेदभाव की मनाइए, किस भेदभाव की मनाइए? मीन्स कोई भी व्यक्ति किसी भी रिलीजन का है. सी दिस पिक्चर, इस पिक्चर में आप देख रहे हैं देर आर सम रिलीजियस पर्सन, दे बिलोंग टू डिफरेंट रिलीजन्स, सो दे ऑल आर इक्वल. तो हमारा कानून जो हमारा संविधान बताता है कि लोगों के साथ धर्म के आधार पर ऑन ग्राउंड ऑफ रिलीजन, सी दिस लाइन, ऑन ग्राउंड ऑफ रिलीजन, धर्म के आधार पर, कास्ट मतलब जाति के आधार पर, जेंडर मतलब लिंग के आधार पर, चाहे वह पुरुष है या महिला है, एंड द प्लेस ऑफ बर्थ, जन्म के स्थान के आधार पर कोई भी डिस्क्रिमिनेशन मतलब भेदभाव की प्रोहिबिशन मतलब मनाही है. मतलब कि अगेन आई एम टेलिंग द मीनिंग, प्रोहिबिशन ऑफ डिस्क्रिमिनेशन ऑन ग्राउंड ऑफ रिलीजन, कास्ट, जेंडर एंड प्लेस ऑफ बर्थ, कि लोगों के साथ चाहे वे किसी भी स्थान पर, प्लेस ऑफ बर्थ मतलब किसी भी स्थान पर पैदा हुआ है, किसी भी जेंडर से बिलोंग करता है, किसी भी कास्ट से बिलोंग करता है, रिलीजियस से बिलोंग करता है, तो उनके मतलब उनको डिस्क्रिमिनेशन मतलब भेदभाव की उनके साथ मनाही है. मतलब किसी भी तरह का उनके साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा. ऑल आर इक्वल बिफोर लॉ. नाउ द थर्ड पॉइंट, इक्वलिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी इन मैटर्स ऑफ पब्लिक एम्प्लॉयमेंट. इक्वलिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी ऑफ पब्लिक इन मैटर ऑफ पब्लिक एम्प्लॉयमेंट मीन्स जब भी कोई मतलब लोग अपनी एफिशिएंसी के अकॉर्डिंग, अपनी क्वालिटी के अकॉर्डिंग, अपनी क्वालिफिकेशन के अकॉर्डिंग नौकरी पाने जाएंगे मतलब, तो उनके साथ इक्वलिटी का ही व्यवहार किया जाएगा. नाउ सी द नेक्स्ट पॉइंट. सो अवर नेक्स्ट राइट टू फ्रीडम. फ्रीडम मीन्स आज़ादी. राइट टू फ्रीडम मतलब आज़ादी, हमारा अधिकार है. सो फर्स्टली सी दिस पिक्चर. इन दिस पिक्चर हैंड्स आर टाइड विद चैन. फर्स्ट पिक्चर यू आर वॉचिंग ऑन स्क्रीन, हैंड्स आर टाइड विद चैन. मतलब बिफोर इंडिपेंडेंस वी आर नो फ्री, वी आर नो फ्री एंड वी हैव नो फ्रीडम टू एक्सप्रेस अवर व्यूज, वी हैव नो फ्रीडम टू गो एनी वेयर, वी हैव नो फ्रीडम टू राइट ऑफ एजुकेशन. बट आफ्टर इंडिपेंडेंस मतलब आज़ादी के बाद, वेन अवर प्रोमिनेंट लीडर मेड द कॉन्स्टिट्यूशन, दे हैव गिवन सम राइट, द सेकेंड राइट, राइट टू फ्रीडम. इन दिस राइट सम थिंग्स ऑफ गिवन फॉर अस. So let's read about this, freedom of speech and expression. First point is freedom of speech and expression. When we got independence, then we get freedom of speech and expressions. Speech means बोलना, expression मतलब अपने आप को व्यक्त करना, कि हम आज़ादी के बाद हम फ्री हो गए. हम अपने सेकेंड पिक्चर में आपको दिखाया है राइट टू फ्रीडम. मतलब फर्स्ट पिक्चर में आपको दिखाया गया था कि बोथ हैंड्स विद टाइड विद चैन, एंड आफ्टर द इंडिपेंडेंस वी ब्रोकन द चैन एंड वी गॉट फ्रीडम. सो वी गेट फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन. मतलब आज़ादी के बाद हमें हमारा देश जब आज़ाद हुआ, देन वी गॉट फ्रीडम ऑफ स्पीच एंड एक्सप्रेशन, हमें अपने भाव व्यक्त करने की, हमें अपने आप को एक्सप्रेस करने की आज़ादी मिल गई. फ्रीडम टू असेंबल पीसफुली विदाउट आर्म्स. और आफ्टर द इंडिपेंडेंस वी कैन असेंबल पीसफुली, मतलब हम शांति से इकट्ठे हो सकते थे, लेकिन विदाउट आर्म्स. सी इन द थर्ड पिक्चर्स कि यहाँ दिखाया गया है सम पीपल्स आर असेंबल टुगेदर पीसफुल गैदरिंग,
means after the independence we got this freedom also, but before freedom we can't assemble anywhere. मतलब हम इकट्ठे एक चार या पांच व्यक्ति हम इकट्ठे होकर कुछ भी बात नहीं कर सकते थे. बट आफ्टर द फ्रीडम वी गॉट दिस राइट आल्सो, फ्रीडम टू असेंबल पीसफुली विदाउट आर्म्स. हम कहीं भी इकट्ठे हो सकते हैं, शांतिपूर्वक इकट्ठे हो सकते हैं, लेकिन विदाउट आर्म्स, उसमें हथियारों का प्रयोग ना हो. फ्रीडम टू मूव फ्रीली थ्रू आउट द टेरिटरी ऑफ इंडिया. थर्ड पॉइंट, फ्रीडम टू मूव फ्रीली थ्रू आउट द टेरिटरी ऑफ इंडिया. आफ्टर द इंडिपेंडेंस वी गॉट दिस राइट आल्सो अंडर द राइट टू फ्रीडम, कि हम इंडिया के, भारत के किसी भी प्रदेश में आज़ादी से घूम सकते हैं. फोर्थ पॉइंट, फ्रीडम टू प्रैक्टिस एनी प्रोफेशन, टू कैरी ऑन एनी ऑक्यूपेशन, ट्रेड और बिजनेस. आफ्टर द इंडिपेंडेंस वी गॉट दिस also we got this right also, freedom to practice any profession. मतलब हम कोई profession हमारे लिए चुन सकते हैं, हम अपने लिए कोई भी काम कारोबार चुन सकते हैं. to carry any occupation, trade or business, हम किसी भी तरह का business, trade और occupation को हम choose कर सकते हैं. तो so students, I'm explaining again, here are six rights, fundamental rights. And today we have discussed about two rights, right to equality and right to freedom. Our third, fourth, fifth and sixth right we will describe later. So today enough. Have a nice day.